خالد شیخ رشید حاضر ہو. السلام علیکم. منچ پہ بیٹھے ہوئے تمام ذمہ دار سامنے میرے بیٹھے ہوئے جتنے بھی بزرگ نوجوان آپ اس عدالت کے ذمہ دار اور جج صاحب آئے نا جتنے بھی, میں آج بہت کم بولوں گا اور بہت مدعے کی بات کروں. سب سے پہلے میں مفتی محمد اسماعیل صاحب کو اور بلند اقبال صاحب کو میں ایک چیز کی دعوت دوں گا. اگر واقعی مانو, اگر آپ اپنے آپ کو لیڈر اگر سمجھتے ہو تو دو منچ لگیں گے, ایک شیخ آصف صاحب کا لگے گا اور ایک مفتی اسماعیل صاحب کا لگے گا. آپ اپنے کام گناؤ, ہم ہمارے کام گناؤ. اس سے پہلے جتنے بھی آمدار گزرے آپ ان کے کام اٹھا کے دیکھ لو, اور مفتی محمد اسماعیل صاحب کے کام دیکھو یا بلند اقبال صاحب کے والد صاحب کا کام دیکھو, آپ لوگ خود تلنا کر لو کہ کام شہر کے اندر کس نے کیا اور کس نے نہیں کیا. اصل میں اسمبلی آنے والا ہے اور ان کے پاس تو شیخ آصف صاحب کے خلاف تو بولنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. اور ابھی انیس اظہر صاحب نے کہا جیسے وہ دونوں کے پیچھے جا رہے, بلند اقبال صاحب کے پیچھے اور ڈگنیٹی صاحب کے پیچھے جا رہے. اصلوں میں ان کے پاس مشورہ دینے والے انیس اظہر صاحب کوئی نہیں ہے. اصل میں وہ گلے گلے بچے کو لے کے گھومتے, کیا مشورہ دیں گے اور کس کا مشورہ لیں گے. اگر سوجھ بوجھ کے لوگوں کے ساتھ, اچھے برے لوگوں کے ساتھ اگر وہ رہے گے تو ظاہر سی بات ان کو اچھا مشورہ ملے گا. آپ نے اگر دیکھا ہوا, شہر کے لوگوں نے بھی, آپ لوگ نے بھی دیکھا ہوگا, اگر مفتی اسماعیل صاحب کس کے ساتھ گھومتے مجھے چلو بتاؤ ان کے ساتھ, وہ خود ایک عالم ہے ایک مفتی ہے, یقیناً مانو کس کے ساتھ گھومتے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ. تو آپ لوگ خود سوچو کیا صلاحیت جائیں گی ان کے پاس, کیا شہر کو اچھا میسج دیں گے, کیا شہر کے اندر کام کریں گے. واقعی مانو اگر مفتی اسماعیل صاحب بولو یا بلند اقبال صاحب بولو, بلند اقبال صاحب اس سے پہلے اس وارڈ کے کارپورٹر رہ چکے اور ابھی نیا پورے کے اسلام پورے کے, اور ابھی ان کی بہن یہاں کی اگر کارپورٹر ہے تو مجھے بتاؤ مفتی اسماعیل صاحب نے کیا کارن وہ دونوں بہن اور بھائی کو ٹکٹ دیا, کیا وجہ سے دیا ٹکٹ. وہ خود ان کی پارٹی سے نہیں لڑ سکتے کیا وہاں سے, مفتی صاحب کا سارا کیوں لیے اور مفتی صاحب نے ان کو ٹکٹ کیوں دیا, کیونکہ ان کو مال ملا انہیں ٹکٹ دیا, کیونکہ ان کا رول ہے بھیا پیسہ لاؤ اور ٹکٹ لے کے جاؤ. چاہے کوئی بھی رہو, بیاج کھانے والا رہو, کیا تھیٹر چلانے والا رہو, کیا دارو بیچنے والا رہو, ہم کو اس سے کوئی فرق پڑتا ہوتا نہیں. اور آپ لوگ نے آپ تلنا کرے, آپ لوگ نے بھی تلنا کرے, مفتی اسماعیل صاحب کی بھی تلنا کرو, شیخ آصف صاحب کی بھی تلنا کرو کام کی بنیاد پر. اگر شہر میں اگر واقعی مانو اگر آپ کو سیاست اگر کرنی ہے تو کام کی بنیاد کے اوپر سیاست کرو. اور جیسے میرے والد محترم کے اوپر انہوں نے اگر الزامات لگایا وارڈ نمبر 20 کے اندر 37 کام میں, تو مفتی صاحب کی میں سمجھتا ہوں بلند اقبال صاحب کی اور ڈگنیٹی کی بات سن کے مفتی صاحب کے ساتھ ذہنیت کھو چکی تھی کہ انہوں نے صرف 37 کام کے اوپر انہوں نے محتی لگایا. اگر وہ شہر کے واقعی مانو اگر لیڈر ہوتے تو پورے شہر کے کام پہ لگاتے تھے, واقعی مانو پورے شہر کے کام میں. جیسے شیخ آصف صاحب نے پورے شہر کے کام پہ 1564 کام کے اوپر محتی لگایا, چاہے وہ کانگریس کے کارپوریٹر ہو چاہے راشٹرپتی کے کارپوریٹر ہو, شیخ آصف کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. کیونکہ ہمارے کارپوریٹر جتنے بھی ہیں الحمدللہ جگہ پہ کام دیتے, اور آپ کو بتاؤں گا اس سے پہلے آپ نے کہیں اخبارات میں اگر پڑھا بھی ہوگا, ہم وہ کارپوریٹر لوگ تھے اور یہ ہمارے آج بھی اتنے کارپوریٹر ہے کہ یار جب بنے گا اسٹیمیٹ کوئی ضرورت نہیں. آج پبلک نے بولی کہ حاجی صاحب یہ روڈ بنانی ہے تو اس شہر کے لوگ دوڑے, ہمارے کارپوریٹر لوگ نے جا کے پبلک نے اگر بولی کہ یہ روڈ بنانا ہے ہم نے وہ روڈ بنا کے دیے, یہ نہیں دیکھا کارپوریشن پیسہ دیں گی نہیں دیں گی, ہم کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم لوگوں نے ہمیشہ آپ کی خدمت کی اور انشاءاللہ جب تک اللہ ہم کو حیات رکھے آپ کی خدمت کرتے ہوئے مریں گے انشاءاللہ. اگر ہماری ایک سانس بھی اگر باقی رہیں گی تو انشاءاللہ آپ کے اوپر قربان جائیں گے ہم آپ لوگ کے اوپر. آپ لوگ کہیں بھی دیکھ لو, میں ایسا نہیں کہ میں میری تعریف کر رہا, لیکن انسان کے اندر جو گن ہے وہ بتانا بھی پڑتا. آپ لوگ کو پتا ہے
अगर कहीं भी अगर हादसा होते आप तीनों लिटरान को देख लो, मैं शेख आसिफ साहब की जगह हूँ, शेख रशीद साहब की जगह हूँ, मुफ्ती इस्माइल साहब को भी देख लो, गुलाम इकबाल को भी देख लो, अगर कहीं हादसा अगर होते वो भी लीडर है, वो दो लीडर खुद है, अगर कहीं हादसा होते तो सबसे पहले वो परेशान है क्या खाली हाजी कैसे पहुंचता, यही परेशानी है। मैयत में अगर उन्होंने मेरे को देखा तो उनके होश आवाज उड़ा देते, ये कहां से आ गया, अरे यार इसको कैसे मालूम पड़ता, अरे काम करते इसके लिए मुझे मालूम पड़ता। शहर के लोग हमको पता है, शहर के लोगों का जो काम करता उसको फोन लगाओ, तुमको क्यों नहीं लगाते, अरे रात भर पान खाते पड़े रहेंगे, दिन भर सोएंगे, कहां से लगाएंगे तुमको फोन, और मुफ्ती इस्माइल साहब का तो फोन ही नहीं उठाते हजरत। अरे आप लोग खुद समझो क्या शहर के अंदर अगर आप लोग का जो काम कर रहे हैं आप उनका साथ दो, ये पंचायत ये क्या बात है पंचायत, अरे पंचायत में बोला अगर वाकई मानो मर्द हो अगर आप तो बैठा, और अभी सलामताबाद में उनकी पंचायत चालू है, आना वहां से बैठना, यहां से हम काम गिनाए तुमने काम दिखाना ना, अगर वाकई मानो लीडर अगर शहर के अगर लीडर ही अगर करना चाहते हो आप, ये रास्ते से गुजरेंगे लोग, रोक दो, मैं रुकता हूँ यहाँ पे, तुम काम गिना नहीं तो हम काम गिनाते, नहीं तो चलो मेरे वालिद ने मोहतरम के वार्ड के अंदर वहीं रुको, अगर मेरी आवाज अगर आप तक जा रही होगी वहीं रुको, हम चार लोग आते हैं, ज्यादा नहीं चार लोग आएंगे, पूरे 37 काम इंशाल्लाह गिनाऊंगा मैं पूरे 37, और आप लोग पूरे शहर के उस वार्ड के भी होंगे 30 नंबर वार्ड के, जाके देख लो उस वार्ड पहले कैसा था और आज कौन सी हाल के अंदर है, पहले वहां जाने के लिए रास्ता नहीं हुआ करता था, आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वालदा मोहतरमा तारा शेख रशीद साहिबा ने उस वार्ड को वाकई मानो इस दुल्हन के सजा के रख दिया है। आप वहां के लोगों से जाके पूछो कि ये गटर किसने बनाई, ये रोड किसने बनाया, आपके तमाम काम किसने की, पाइपलाइन किसने किया, आपको पता होगा हम रात नहीं देखते, दिन नहीं देखते, सुबह नहीं देखते, आप लोगों का जैसा कॉल आता है हम लोगों को अल्लाह के फजल करम से 5 मिनट का वक्त लगता है कहीं भी पहुंचने के लिए पूरे शहर के अंदर, सिर्फ दिल से खिदमत करने वाला चाहिए इंसान, दिल से खिदमत करने वाला चाहिए, और मेरे वादरी मोहतरम ने हम लोगों को यही चीज सिखाया, मरते मर जाना लेकिन काम करते हुए मरना, ये नहीं क्या बस दुनिया के अंदर आए और ऐसे ही चले जाए, अरे कम से कम इंसान ने मरने के बाद भी याद रखना चाहिए इंसान को, मरने के बाद भी, ऐसा नहीं कि मरने के बाद भी आपके वालिद मोहतरम को तोहमत लगती है, वैसा नहीं, अल्लाह का शुक्र है हमारे वालिद साहब ने हम लोगों को बहुत अच्छी तरबियत दी और हमको काम करना सिखाया, और गलत काम से आप लोगों को बताऊंगा, किसी का भी रहो चाहे हमारा रहो चाहे किसी का भी रहो, शेख रशीद साहब की एक आदत, अगर इनके वर्कर ने भी अगर गलत काम किया, अगर मैं भी गलत काम करता हूँ तो 20 लोग के अंदर हम लोगों को फजीहत करते हैं, 20 लोगों के अंदर उसको बोलते हैं लीडर, उसको बोलते हैं लीडर, 20 लोगों के अंदर फजीहत करते हैं शेख रशीद साहब, आपको अच्छी से बताऊंगा, आप शेख रशीद साहब को गलत काम बर्दाश्त ही नहीं है, तो गलत काम करने की बहुत दूर की बात है, अरे बहुत दूर की बात है, अरे अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ने जितना नवाजा पूरा शहर के अंदर आपको बताऊंगा, पूरे शहर के अंदर आप लोगों ने शेख रशीद साहब ने दोनों हाथों से लुटाया, तो आज अल्लाह ने इस मर्तबे हम लोगों को ला के खड़ा सिर्फ आपकी बदौलत, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह हम लोगों से खिदमत नहीं ले रहा है। मैं तो मुफ्ती इस्माइल साहब को भी बोलना चाहूंगा कि यार आप एक आलिम दीन हो, एक मुफ्ती हो, शहर आपकी बहुत पहले भी इज्जत करता था और मुफ्ती की वजह से और आज भी बहुत इज्जत करेगा, मैं तो आपको चाहूंगा कि यार आपने जैसा कल कारी अहमद अली फलाही साहब को आपने बुलाया तो मैं समझूंगा उनको बुलाने की जरूरत नहीं, अगर आप सही रास्ते पे आ जाए तो मैं समझता कोई कारी अहमद अली फलाही की जरूरत नहीं पड़ेगी, इंशाल्लाह आपको शहर की आज भी जरूरत है लेकिन सही रास्ता पकड़ लो, उसके बाद सही रास्ता सिर्फ लेना बंद कर दो, मुफ्ती इस्माइल साहब सिर्फ लेना बंद कर दो, वाकई मानो 2006 से पहले उनके पास कुछ भी नहीं था, आप लोग अच्छी से जानते होंगे 2006 से पहले कुछ नहीं था, कहां से आ गए संपर्क कार्यालय उनके पास गेरी जिसको बोलते हैं करोड़ों रुपए की मिल्कियत, करोड़ों रुपए की मिल्कियत, आप मुझे बताओ तीन तीन गाड़ियां उनके यहाँ धूल खाते हुए खड़ी रहती है, कहां से आई, अरे कैसे आई, आप बुलंद इकबाल से भी पूछो, डिग्निटी से भी पूछो, यार डिग्निटी का तो कोई कारोबार नहीं है, बस मैथी लगा पैसे ले मैथी हटा पैसे ले मैथी हटा, यह कौन सा धंधा है, सिर्फ मैथी अधिकार सिर्फ उनका पेट भराना आज चल रहा है, मैं आप उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि खुदा के लिए गांव के शहर के लोगों को अलग दिशा पे मत लेके जाओ, अच्छी तरबियत दो, मुफ्ती इस्माइल साहब आपके साथ जो लोग रहते हैं उनको ही अच्छी तरबियत दे दो, इंशाल्लाह माजरा ऐसे ही सुधर जाएगा।
माशरा ऐसे ही सुधर जाएगा। वो बोलते ना कि एक अमीर को सुधार दो, जैसे मैं एक जाना पहचाना हुआ चेहरा हूँ, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, मेरे साथ अगर 10 लोग रहते हैं, अगर मैं नमाज पढ़ने लग गया तो मैं समझता हूँ मेरे साथ में 10 लोग की नमाज पढ़ने लग जाएंगे। अरे बुलंद इकबाल को नमाज पढ़ने का तरीका सिखा दो, उसको नमाज मस्जिद की तरफ झुका दो, मैं समझता हूँ जो 6000 रोड मिली थी वो मस्जिद की तरफ चले जाएंगे। अरे मुफ्ती इस्माइल साहब समझो, उसके वालिद महतरम को उसने यार 6000 रोड पे लगा कर तुमको कहा लेकर आएगा, उसको 6000 रोड मिली थी। अरे उसके वालिद महतरम उसको कारपोरेटर बनाते बनाते नहीं बना पाए। अरे यार मुफ्ती साहब समझो, वो तुम्हारे पास घुस के तुम्हारी नैया डुबो देगा, वो डुबो दो, उससे बेहतर है पहले जमा मस्जिद का रास्ता पकड़ लो आप, बहुत बेहतर हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा। मेरी आपको मशवरा है, अगर मेरी बात अगर कोई खराब लगती माजरा कम, लेकिन मैं वाकई मानो सच्चाई बोल रहा हूँ। आप समझो तो सही किसके साथ घूमते हैं, अच्छे बुरों के साथ। जब मालेगांव की सहजिंगों का मसला आया, कश्मीर घूमने चले गए, कोई बात आई तो केरला चले गए, जमीयत के खर्चे से बांग्लादेश घूम रहे, वहां जाके बीच के ऊपर फोटो खिंचा रहे। मुझे बताना दोनों में तुलना करो, शेख आसिफ साहब के अंदर भी और मुफ्ती इस्माइल साहब में भी। मुफ्ती साहब के ना जाने कितनी जगहों के घूमने के फोटो आए होंगे, शेख आसिफ का तुमने एक फोटो देखेगा कहीं घूमने की जगह? सिर्फ आपकी खिदमत के लिए वो आदमी सिर्फ रात नहीं देखता, दिन नहीं देखता, ना जाने 4 बजे सोते होंगे, 5 बजे सोते होंगे, लेकिन सुबह 7-8 बजे फिर के आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। वो आदमी की भी यार फैमिली है, वो उसका भी दिल है घूमने के लिए, लेकिन सिर्फ आपकी वजह से वो आदमी कहीं घूमने के लिए नहीं जाता। मैंने मेरे दोस्त अहबाबों को बोला, यार उसका भी दिल है, मैं तो पूरा हिंदुस्तान, मेरे वालिद मोहतरम भी घूमे, लेकिन मैं बोलता हूँ शेख आसिफ का सिर्फ एक फोटो बता देना, कहीं बीच पे अगर खड़े है, गेट ऑफ इंडिया में अगर खड़े है, कहीं बता देना एक घूमने का। वो भी इंसान है, आप खुद तस्वुर करो, यार वाकई मानो वो इंसान सिर्फ काम करता, ना जाने कितना काम किया, बताने से बता नहीं सकते। सुबह हो जाएगी अगर आसिफ साहब का अगर काम बोले, वो ब्रिज का काम बोलते बोले हमने लाया था, इससे पहले ब्रिज का काम आप लोग ने सुना होगा, जब ब्रिज जब जिस वक्त तो मंजूर हुआ था, बोले हम लोगों ने लेटर दिया था, किसको लेटर दिया था? छगन मुजफ्फर साहब को। कोई भी काम रहा, अगर सैजिंग का मसला आया, एमएल करते, एमएल से काम होते, मुझे बताओ एमएल से काम होते क्या? अरे मुफ्ती इस्माइल साहब वहां जाओ तो मालूम पड़ता, तुम वहां गए नहीं तो क्या काम कर पाएंगे तुम? आप मुझे बताओ फाइल घुमाना किसको बोलते हैं? हर चीज कारपोरेटर यहाँ जितने बड़े, अगर एक एस्टीमेट बनाने के लिए 10 चक्कर खाना पड़ता, जब कहीं यहाँ के बजट गिरता, बजट गिरने बाद वाकई मानो जाके साइड में देखो, ये देखो, बहुत कुछ करना पड़ता। मुफ्ती इस्माइल साहब असल में आता ही नहीं, ना जाने कितने होते लेके बैठे, लेकिन जाके वही हो। मैं आपसे गुजारिश करूंगा क्या आप जो आवाम है शहर के अंदर, आप जाके देखो, अपनी खुद की फैमिली को लो, अपनी बीबी को लो, अपनी बहन को लो, अपनी वालदा को लो, अपने बच्चों को लो, आप जाके सिर्फ आपके करीब में उर्दू घर शेख आसिफ साहब कैसा बना रहे, सिर्फ आप जाके देख लो। ये हमारी फैमिली के लिए नहीं बन रहा, ये हमारी कौम के लिए बन रहा, हमारी कौम के लिए बन रहा है। ये हमारी खुद की फैमिली वहां जाके वहां पढ़ाई करेंगी, ऐसा नहीं, ये हमारी कौम के बच्चे, जो नन्हे नन्हे मासूम बच्चे हैं जो पढ़ाई करते, आज ना जाने कैसी कैसी किताबें वहां पे आएगी, उर्दू घर के अंदर लोग जाके पढ़ेंगे। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप पहले वहां सुबह जाके देखो शेख आसिफ साहब का काम कैसा है। आप अभी मुहर्रम की छुट्टी लगेंगी, जाके देखो क्या हिल स्टेशन का काम चालू है कि नहीं चालू है, आप खुद जाके देखो। मेरी आपसे गुजारिश है, मैं आपको अल्लाह और अल्लाह के रसूल का वास्ता देगा, आसिफ साहब के हर काम जाके देखो, और शहर के अंदर ये बताओ कि नहीं हमको अगर आमदार चाहिए तो शेख आसिफ जैसे ही चाहिए। अगर अल्लाह ने अगर चाह इस वक्त अगर आप लोगों ने इसके बाद अगर आसिफ साहब को अगर नुमाइंदगी अगर दे दिए दोबारा, तो यकीन माने मत, अगर अल्लाह ने अगर चाह जिस वक्त अगर आसिफ साहब अगर मिनिस्टर बन गए, तो सिर्फ आमदार होने से पहले शेख आसिफ अभी आमदार है तो इतना काम करे, अगर मान लीजिए अगर कोई मिनिस्टर अगर बन गए तो शहर के अंदर ना जाने क्या क्या आ जाएगा, ये हमको तुमको समझना है। 25 साल पहले इसकी सियासत अलग थी, लेकिन आज की जो सियासत है बहुत सूझबूझ समझ की सियासत है, और हमको वही सियासत करना है, हमको यही देखना है कि जो काम करता है हमको उसको ही वोट देना है, ना बिरादरी वाइज ना कुछ, काम बता वोट लेके जा। असल में हमारे अंदर ये सलाहियत अभी तक नहीं है, माजरा चरना है, मैं जो बोलूंगा सच्चाई बोलूंगा, हमारे अंदर ये अभी तक ये सलाहियत नहीं आई। क्या कोई भी लीडर हो, कारपोरेटर हो, क्या आमदार हो, अगर वोट मांगने के लिए आया गिरिबान पकड़ो, क्योंकि उसको वोट देते हम वोट, काम बता शेख आसिफ साहब भी रहेगा, उनका गिरिबान पकड़ना, शेख आसिफ तूने क्या काम करा बता, वोट लेके जा। मुफ्ती इस्माइल साहब आए, काम बताओ मुफ्ती साहब, उसके बाद वोट लेके जाना, उसको बोलते। असल में हम लोग बोलना सीखा नहीं,
हम डरते हैं क्या लीडर को क्या बोलना। अरे लीडर तुम्हारी वजह से है, तुम्हारी वजह से लीडर है। अरे हम लीडर को अगर वोट देते तो उसका हमारा फर्ज बनता, वो लीडर को पूछो कि हमने तेरे को कौन के लिए चुन के दिया, अगर इस शहर के लिए अगर चुन के दिया तो तूने क्या काम किया, हमको एक काम बताना और वोट लेके जाना। शेख आसिफ राव चाहे कोई भी लीडर हो, मेरी आप लोगों से गुजारिश है जिससे जैसे पहले सियासत चलती थी वो सियासत तो हमको खत्म करना है, आने वाले वक्त के लिए भी और आज के लिए भी। मेरी आप लोगों से गुजारिश है हर लीडर का गिरेबान पकड़ो, गिरेबान स्टेट के ऊपर चले जाना। शेख आसिफ क्या काम करा बता, मुफ्ती साहब क्या काम करे बताओ। जिस वक्त अगर ऐसा बोलना अगर हम लोगों ने अगर सीख जाइए तो मैं समझता हूँ कोई भी लीडर ऐसे झांसा हमको कभी नहीं दे पाएगा हमारी जिंदगी के अंदर। मेरी आप लोगों से गुजारिश है क्या हमारे बच्चों का भविष्य का मसला है, आज हमारी जिंदगी गुजरेगी लेकिन हमारे बच्चों का भविष्य का मसला है। अस्सलाम वालेकुम।